फ्रेंड्स आज की वीडियो में ये बात करे वाला है, अगर अपने के पास भी Oppo F9 Pro है तो केना अपने नोटिफिकेशन रिंगटोन के सेट कर सके छिए। आज के वीडियो हम यह सीखेबे और इस चैनल पर पहली बार आयल छिए तो चैनल के सब्सक्राइब लाइक बेल आइकन के बटन जरूर दबाई देव, कहने कि अपने के लिए ऐसा वीडियो बनते रहे छिए। और कोनो फ़ोन से रिलेटेड कोई जानकारी चाहिए, यूपीआई से रिलेटेड या बैंक से रिलेटेड अपने जानकारी चाहिए तो हमरा कमेंट्स करके बतवे सके छिए। तो अपने के जे छे सबसे पहले सेटिंग्स के कर ले छिए ओपन। सेटिंग्स के अपने को ओपन करे के बाद जैसे अपने के ऐसा इंटरफेस देखे मिल जाए। अब यहाँ पर देखे सके लिखल है साइलेंट साउंड एंड वाइब्रेटिंग, तो अपने के पर क्लिक कर दे। क्लिक करे के बाद जैसे अपने को ऊपर की ओर स्क्रॉल करे स्क्रॉल करे के बाद यहाँ पर देखे सके लिखल है नोटिफिकेशन रिंगटोन, तो अपने के ऊपर क्लिक कर दे। क्लिक करे के बाद अपने के ऐसा इंटरफेस देखे मिल जाए। अब अपने के यहाँ पर नोटिफिकेशन रिंगटोन जे भी अपने के 2-3 गो चला के दिखा दे। अपने के जे भी पसंद आवे ओकरा सिलेक्ट कर ले। सिलेक्ट करे के बाद अपने के बैक चल जाए। बैक जाए के बाद जैसे अपने यह तरीका से नोटिफिकेशन रिंगटोन के सेट कर सके। अगर अपने के पास कोई दोसर नोटिफिकेशन रिंगटोन अपने के फ़ोन में है या अपने कोई सॉन्ग लगवे नोटिफिकेशन में, तो अपने के जे फिर दोबारा से नोटिफिकेशन रिंगटोन पर क्लिक कर दे। क्लिक करे के बाद सबसे ऊपर सबसे टॉप में जैसे सिलेक्ट फ्रॉम फाइल जैसे अपने की पर क्लिक कर दे। अपने जे भी डाउनलोड के लिए हुए सॉन्ग अपने के यहाँ पर दिखाई देते हैं। अपने की जे भी सॉन्ग के नाम चाहिए या नोटिफिकेशन रिंगटोन के नाम चाहिए अपने को पर क्लिक करके अपने की चल जाए बैक जाए के बाद जैसे अपने यह तरीका से नोटिफिकेशन रिंगटोन के सेट कर सके। तब आई के वीडियो में बस इतने को। और कोनो फ़ोन से रिलेटेड कोई जानकारी चाहिए, यूपीआई से रिलेटेड या बैंक से रिलेटेड अपने जानकारी चाहिए तो हमरा कमेंट्स करके बतवे सके। और हमारे वीडियो देखे के लिए शेयर सब्सक्राइब लाइक बेल आइकन के बटन जरूर दबाई देव। तब तक के लिए नमस्कार।